भोले बाबा का नाम लेकर दिन की कर दी शुरुआत, दिन जागा जा अच्छा। और ये सुबह सुबह भैंस की पूंछ क्या देख ले। चलो भैया ऑफिस के लिए निकल गया। हमारी सीएम रेखा गुप्ता जी ने बहुत बढ़िया काम करा है। ये तुम्हारा भाई के बाल वाल सेट हो चुके हैं। या देख होई ना, गीली गीली हो गई ना गीली। चलो छोड़ो भैया, चाय के लिए लड़ते हुए हमने छीन लिया अपने भाई से चाय। दोनों भैया चाय वाय पियेंगे, फिर ऑफिस का काम करेंगे। चलो भैया ऑफिस का थोड़ी बहुत देर काम कर आगे अपने चलते नोटरी बनवाने। नोटरी पहुंचे तो हमारा डोगेश भाई पहुंचे हुए थे। चलो भैया दादा तुम्हारी अब फोटोशूट अभी तो करी थी भैया। चलो भैया बाइक पे बैठो। और ये हमें सिक्योरिटी देते हुए हमारे बाउंसर भाई निकल चुके हैं हमें सपोर्ट देते हुए। चल चल घर पहुंचते ही भैया हमारी बहू ने दूध फाड़ के बना दिया है पनीर। दूध था 2 किलो, पनीर निकला आधा किलो भी नहीं।